So good morning and welcome to the second lecture on first order ordinary differential equations. So in the last lecture we have studied about separable equations and homogeneous equations, and we know how do we solve these two equations, separable equation and homogeneous equations. So in this lecture we shall study about linear equations and their solutions, Bernoulli equations and their solutions, and exact equations and their solutions. So basically in this lecture we cover three differential equations of category linear, Bernoulli, and exact type equations. So first we start with linear equations. A differential equation is said to be linear if the dependent variable and its differential coefficients occur only in the first degree and not multiplied together. It means आपकी कोई भी differential equation linear होगी यदि उसका dependent variable जो भी है y है suppose, और उसके जो डेरिवेटिव्स आपको मिलेंगे, इट मींस dy / dx, d2y / dx square, उन सबकी डिग्री कितनी होनी चाहिए? 1 होनी चाहिए, और आपस में इनका मल्टीप्लिकेशन नहीं होना चाहिए. y का मल्टीप्लिकेशन इसके डेरिवेटिव के साथ में नहीं होना चाहिए, और लोअर ऑर्डर डेरिवेटिव का मल्टीप्लिकेशन इसके हायर ऑर्डर डेरिवेटिव के साथ में नहीं होना चाहिए. सो इस टाइप की जो इक्वेशन होती है, दैट इक्वेशन नोन एज दी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो भी आपका एक्स है उसकी पावर कुछ भी हो सकती है, ठीक है, वो पावर 1 भी हो सकती है और मोर देन 1 भी हो सकती है. सो दिस इज अवर स्टैंडर्ड फर्स्ट ऑर्डर लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. हियर dy / dx इज द फर्स्ट डेरिवेटिव एंड y इज द डिपेंडेंट वेरिएबल एंड p इज द फंक्शन ऑफ x, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ऑलराइट, एंड q इज आल्सो द फंक्शन ऑफ x ओनली. सो दिस इज अवर स्टैंडर्ड लीनियर फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन एंड इट इज आल्सो फर्स्ट डिग्री ऑफ, राइट. So such type of equations known as the linear differential equations. It means जो linear का मतलब है कि आपका जो dependent variable है उसकी degree हमेशा 1 होनी चाहिए, और उसके derivative उसकी degree भी कितनी होनी चाहिए? 1 होनी चाहिए, और इनका आपस में product नहीं होना चाहिए. derivative और उसके जो dependent variable उसका product नहीं होना चाहिए. For example, see this example, dy upon d of x plus x cube y equals to x square times e की power x times sine of x. Now this equation is linear in y, because here y is of degree 1 and its derivative is also of degree 1. So this differential equation is linear in y. Similarly, the second example is this one. This is non-linear differential equation, because here derivative's degree is of order 2. Similarly, the dependent variable is of order degree 2. So therefore, this equation is non-linear differential equation. Clear? यहाँ पे कोई doubt किसी को? No, sir. Okay. Now, next question arise, how do we solve such type of equations? So, method of solution is given by this one. So, to solve the equation number 1, which is defined by this relation, dy upon d of x plus pxy equals to 2x. Now, to solve this equation, multiply by both sides by integrating factor. Here, if stands for the integrating factor, which is equals to e raise power integration of p dx, जहाँ पे p आपके पास में क्या है? y का coefficient है, right? इसमें y का जो coefficient है, that is px, which is the function of x only. तो हम जब इस equation के solution के लिए क्या निकालेंगे? First of all, we find the integrating factor. और integrating factor आपके पास में क्या होगा? e raise power integration of p dx. Now, we multiply the given equation number 1 by this integrating factor. आप इस इक्वेशन को e की पावर इंटीग्रेशन ऑफ pdx से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी इक्वेशन ये बन जाएगी, dy upon dx times e raise power integration of pdx plus y times e raise power integration of pdx times p q times e raise power integration of pdx. Now you can see that this left hand side can be written as derivative of y e times e raise power integration of pdx. यदि आप इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो आपको ये वाली टर्म मिलेगी, लेफ्ट हैंड साइड वाली, चेक कीजिए आप लोग, बिकॉज आप इसमें यूवी वाला जो मल्टीप्लीकेशन वाला फॉर्मूला है, हाउ डू वी डेरिवेटिव यू डॉट वी, ठीक है. तो यदि आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे देन यू गेट दिस लेफ्ट हैंड साइड, क्लियर? Now, after integrating this equation, we get y times e to the power p dx equals to integration of q times e to the power integration of p dx plus some constant of integration.
and this e raised power integration of p dx is our integrating factor. So this can also be written as y times if equals to integration of q times if dx plus c. So जब भी आपके पास में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होगी ऑफ दिस फॉर्म, उसका सॉल्यूशन आपको ये वाला हमेशा आपको लर्न करना है, y times if, where if stands for the integrating factor and which is given by this relation e raised power integration of p dx, where p is the coefficient of dependent variable y, and this is equals to integration of q times if dx plus some constant of integration. So आपको जब भी आपकी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होगी तो आपको पहले क्या निकालना होगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू निकालनी होगी. आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर इस रिलेशन से मिलेगा और सिंपली इस इक्वेशन में आप पुट कर देंगे तो आपको उस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन मिल जाएगा आपको. ठीक है, सो लेट अस सी वन एग्जांपल बेस्ड ऑन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस. सो सॉल्व दिस इक्वेशन, x + 1 टाइम्स dy / dx - y equals to e raised power 3x times x + 1 square. First of all, is this equation linear? Yes, sir. Because, yes, sir. यहाँ पे y की डिग्री भी 1 आ रही है और dy by dx की डिग्री भी आपको कितनी मिल रही है, 1 मिल रही है. So this equation is linear. So first we reduce this linear differential equation into the standard differential equation. Standard equation कौन सी आपके पास में, इस form में आप convert करेंगे. यहाँ पे dy by dx का coefficient कितना है, 1 है यहाँ पे. तो जब भी आपकी इक्वेशन लीनियर हो तो आपको इक्वेशन को इस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, जहाँ पे dy / dx का कोएफिशिएंट कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए. बट यहाँ पे dy / dx का कोएफिशिएंट कितना है, x plus 1 आ रहा है. सो फर्स्ट वी डिवाइड दिस इक्वेशन बाय x plus 1, राइट. नाउ दिस इक्वेशन कैन बी रिटन एज dy / dx minus y / x plus 1 equals to e raised power 3x times x plus 1. अभी आपकी इक्वेशन किस फॉर्म में कन्वर्ट हो गई, स्टैंडर्ड लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की फॉर्म में कन्वर्ट हो गई है, जहाँ पे पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कोफिशिएंट ऑफ वाई. यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ वाई क्या है, माइनस वन अपॉन एक्स प्लस वन, एंड क्यू इज द राइट हैंड पार्ट विच इज ई रेस पावर थ्री एक्स टाइम्स एक्स प्लस वन. नाउ नेक्स्ट वी फाइंड द इंटीग्रेटिंग फैक्टर. आप इसमें याद रखना, हम जहाँ आपकी जो इक्वेशन उसमें प्लस साइन है यहाँ पे, है ना, प्लस पी एक्स वाई है यहाँ पे, तो y का जो भी कोफिशियंट है उसको साइन के साथ में लेना है, यदि नेगेटिव है तो नेगेटिव, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के साथ में रखना है. ठीक है, यहाँ पे हमारे पास में नेगेटिव साइन है, इट मींस देयरफॉर p इक्वल्स टू माइनस वन अपॉन x प्लस वन. सो नाउ इंटीग्रेटिंग फैक्टर इज e रेस पावर इंटीग्रेशन ऑफ p dx. सो e रेस पावर इंटीग्रेशन ऑफ माइनस dx अपॉन x प्लस वन. अब वन अपॉन x प्लस वन का इंटीग्रेशन क्या होगा, log x प्लस वन. log x plus 1, but ये क्या बन जाएगा आपका, e की पावर माइनस टाइम्स log of x plus 1. e की पावर माइनस log x किसके इक्वल होता है, 1 by x के. 1 by x के. So therefore this is 1 upon x plus 1. ठीक है? Yes sir. Yes sir. So this is our integrating factor. Now we know the solution of this linear differential equation is given by y times if. if it means 1 upon x plus 1. तो आपका जो सॉल्यूशन है आपको यहाँ इस इक्वेशन में पुट करना है, सिंपली y टाइम्स if इक्वल्स टू इंटीग्रेशन ऑफ q टाइम्स if dx + c. तो यहाँ पे if की वैल्यू पुट करनी है आपको सिंपली. सो y टाइम्स if इट मींस y अपॉन x + 1 इक्वल्स टू इंटीग्रेशन ऑफ दिस, दिस इज अवर q e रेस पावर 3x x + 1 टाइम्स 1 अपॉन x + 1 dx + c. अब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो x + 1 कैंसिल आउट होगा, यहाँ पे e raised power 3x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, 1 upon 3 times e raised power 3x plus c. Now if you simplify this, then we get y equals to 1 upon 3 times e raised power 3x plus c times x plus 1. This is our required solution for the given linear differential equation of first order and first degree. You got doubt, hope better bataye aap log? No sir. Okay then. Now next we move to the second example. Solve the differential equation 1 plus y square times dx equals to tan inverse y minus x dy. So first of all, is this equation linear? So इसको convert करना पड़ेगा. कैसे? Dy by dx को एक side रख के. So linear in x. हाँ yes, this is equation is linear in x because यहाँ पे y में linear नहीं हो सकती है. तो यहाँ पे y की पावर 2 आ रही है और tan inverse y is our non-linear function.
ऑल राइट, तो आपको हमेशा चेक करना होगा आपकी इक्वेशन किस वेरिएबल के अंदर लीनियर है, एक्स में लीनियर है या वाई में लीनियर है। एक्स में लीनियर का मतलब क्या है, एक्स की पावर वन होनी चाहिए और इसके डेरिवेटिव जो भी आपको मिलेंगे डी एक्स अपॉन डी वाई या डी टू एक्स अपॉन डी ओ वाई पर उनकी डिग्री वन होनी चाहिए। तो हमारे पास जो अभी तक जो ये इक्वेशन है वो किस में लीनियर है, एक्स के अंदर लीनियर है, वाई में लीनियर नहीं हो सकती है बिकॉज यहाँ पे वाई की पावर टू मिल रही है आपको और टेन इनवर्स ऑफ वाई मिल रहा है विच इज ए नॉन लीनियर फंक्शन। ठीक है, सो दिस इक्वेशन इज लीनियर इन एक्स। क्लियर है यहाँ पे ये एक्स में लीनियर क्यों है, बिकॉज आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एक्स की जो पावर आ रही है वो वन आ रही है और यहाँ से आप डी एक्स अपॉन डी वाई निकालेंगे उसकी भी पावर आपको कितनी मिलेगी, वन मिलेगी। सो देयरफॉर दिस इक्वेशन इज लीनियर इन एक्स। ठीक है, कोई डाउट इसमें? राइट, सो फॉर द सॉल्यूशन सेम प्रोसीजर हमको फॉलो करना है। सो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन इज लीनियर इन एक्स, देयरफॉर इट कैन बी रिटन एज डी एक्स अपॉन डी वाई प्लस एक्स अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू टेन इनवर्स वाई अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर। बाकी इक्वेशन एक्स में लीनियर है तो ये यहाँ पे पी वाई हो जाएगा विच इज अ फंक्शन ऑफ वाई एंड दिस इज अवर क्यू वाई। सो हियर पी इक्वल टू वन अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर एंड क्यू इक्वल टू टेन इनवर्स ऑफ वाई अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर। सेम कंपेरिजन करना जो आपकी इक्वेशन वाई में लीनियर थी। ठीक है, नाउ फर्स्ट वी फाइंड द इंटीग्रेटिंग फैक्टर। सो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या बन जाएगा, ई रेज पावर इंटीग्रेशन ऑफ पी डी वाई। यहाँ पे पी की वैल्यू कितनी है, वन अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर डी वाई। इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, वन अपॉन वन प्लस वाई स्क्वायर का इंटीग्रेशन टेन इनवर्स ऑफ वाई होता है। यस सर। सो देयरफॉर योर इंटीग्रेटिंग फैक्टर इज ई रेज पावर टेन इनवर्स ऑफ वाई। दस द सॉल्यूशन इज गिवन बाय एक्स टाइम्स। अब यहाँ पे प्रीवियस इक्वेशन में y था बट यहाँ पे x बनेगा बिकॉज यहाँ पे x क्या आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है। सो x टाइम इंटीग्रेटिंग फैक्टर विच इज e रेज पावर 10 इनवर्स ऑफ y इक्वल्स टू 10 इनवर्स ऑफ y अपॉन 1 प्लस y स्क्वायर टाइम्स e रेज पावर 10 इनवर्स ऑफ y dy प्लस c। अब आपको इस पार्ट का इंटीग्रेशन निकालना है। ठीक है, फॉर दिस वन वी पुट 10 इनवर्स ऑफ y इक्वल्स टू t। 10 इनवर्स ऑफ y की जगह आप t पुट कर दीजिए, then we get dy upon 1 plus y square equals to dt। तो आपकी इक्वेशन किस में कन्वर्ट हो जाएगी, इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, e raise power t times t dt plus c। and we know the integration of t times e raise power t equals to t minus 1 times e की पावर t। हाईलाइट वाले मेथड से आप इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, सो योर इंटीग्रेशन ऑफ दिस इज t minus 1 times e raise power t plus c। नाउ अगेन वी पुट t equals to 10 inverse y। So therefore 10 inverse of y minus 1 times e raised power 10 inverse of y plus c. Now if we simplify, then we get x equals to 10 inverse of y minus 1 plus c times e raised power minus 10 inverse y. This is our required solution of the given linear differential equation in the dependent variable x. ठीक है, इसमें कोई डाउट हो बताइए आप लोग। No, sir. Right. Now next we move to the second differential equation, which is Bernoulli type equations. So the equation of this form dy upon d of x plus exy equals to 2x times y key power n, where n not equals to 1, is known as the Bernoulli type equation. So basically, आपकी जो Bernoulli type equation है वो किस form की है? Non-linear differential equations हैं, because यहाँ पे n not equals to 1 है. यदि n की वैल्यू यहाँ पे 1 बन जाए देन दिस इक्वेशन रिड्यूस टू द लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म। यस सर। नो, यस सर। सो देयरफॉर दिस n नॉट इक्वल्स टू 1, दिस इज योर नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन इन द डिपेंडेंट वेरिएबल y। तो यहाँ पे y की पावर कितनी आ रही है, n मिल रही है आपको, बिकॉज ऑफ दिस टर्म दिस इक्वेशन इज ऑफ नॉन लीनियर कैटेगरी एंड सच टाइप ऑफ इक्वेशन इज नोन एज द बर्नौली टाइप इक्वेशंस। ठीक है, सॉल्यूशन के लिए क्या करना है, जो भी आपके y की मैक्सिमम पावर आ रही है उससे आप इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे। सो टू सॉल्व द अबव इक्वेशन डिवाइड बोथ साइड बाय y की पावर n, सो दैट वी गेट y रेस पावर माइनस n dy अपॉन dx प्लस p टाइम्स y रेस पावर 1 माइनस n इक्वल्स टू q। नाउ फॉर द सॉल्यूशन वी पुट y रेस पावर 1 माइनस n इक्वल्स टू v, y रेस पावर 1 माइनस n इक्वल्स टू v। अब आप इसको यदि डिफरेंशिएट करते हैं देन वी गेट 1 माइनस एन टाइम्स वाई रेस पावर माइनस एन डी वाई अपॉन डी ऑफ एक्स इक्वल टू
डीवी अपॉन डी एक्स, आपको ये वाली टर्म मिल रही है आपने डेरिवेटिव में. सो दिस कैन बी रिप्लेस बाय 1 अपॉन 1 माइनस एन डीवी अपॉन डीएक्स प्लस डीवी इक्वल्स टू क्यू. नाउ वी सिंपलीफाई देन वी गेट डीवी अपॉन डीएक्स प्लस 1 माइनस एन टाइम्स डीवी इक्वल्स टू क्यू. नाउ दिस इक्वेशन इज लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन इन द वेरिएबल वी. यहाँ पे वी क्या है हमारे पास में, डिपेंडेंट वेरिएबल है, और एक्स क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. सो दिस इक्वेशन इज लीनियर इन वी, और इसका सॉल्यूशन हम निकाल सकते हैं इजीली बाय यूजिंग प्रीवियस टाइप इक्वेशंस. ठीक है, तो जब भी आपकी इक्वेशन बर्नौली कैटेगरी में आती हो जिसमें वाई की पावर एन होनी चाहिए ना, तो उसमें क्या करेंगे, जो भी आपकी वाई की मैक्सिमम पावर आ रही है उससे उसको डिवाइड कर देंगे इक्वेशन को, और जो पी का जो कोफिशियंट है उसको हम वी के बराबर अज्यूम कर लेंगे. यहाँ पे पी का कोफिशियंट कितना है, वाई की पावर 1 माइनस एन है. सो वी अज्यूम दिस वाई की पावर 1 माइनस एन इक्वल टू वी. इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको ये वाले जो फर्स्ट टर्म है वो मिल जाएगी विद सम कांस्टेंट कोफिशिएंट मल्टीप्लिकेशन जो भी होगा, और इसको यदि आप सिंपलीफाई करते हैं देन यू गेट लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन इन द वेरिएबल वी. ठीक है, और लीनियर का जो सॉल्यूशन प्रोसीजर है उसको हम फॉलो करते हैं, इसका सॉल्यूशन निकाल लेंगे और लास्ट में हम वी की वैल्यू पुट कर देंगे वाई की पावर 1 माइनस एन. ठीक है, ये हमारा सॉल्यूशन प्रोसीजर है इसके अंदर. So let us see example based on Bernoulli type equations. So first of all, this equation is of Bernoulli type. It is not linear differential equation first of all. Because यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, sine 2y मिल रहा है और cos square y मिल रहा है. ठीक है, ये linear तो नहीं है ना, x में linear है ना y में linear है ये. और यहाँ पे x की power 3 मिल रही है आपको, और dy upon dx में जो मिल रही है sine 2y and cos square y है. कैसे सॉल्व करेंगे इसको आप बताएं, एनी आइडिया? सर कॉस स्क्वायर वाई से डिवाइड कर देंगे. ओके, देन कॉस स्क्वायर वाई से आप डिवाइड करेंगे तो आप ये फर्स्ट टर्म बन जाएगी सेक स्क्वायर वाई डी वाई अपॉन डी ऑफ एक्स प्लस एक्स टाइम साइन टू वाई अपॉन साइन टू वाई टाइम सेक स्क्वायर वाई इक्वल टू एक्स क्यूब. अब साइन टू वाई आप किसके इक्वल है, ओके, देन 2 sin y cos y है, cos y से sec y कैंसिल हो जाएगा, सो इट मींस 2 tan y मिलेगा आपको यहाँ पे, है ना? यस सर, यस सर. ऑलराइट, फिर क्या करेंगे आप लोग इसमें, x का कोएफिशिएंट कितना मिलेगा आपको, 2 tan y मिल गया. आप इसको किसके बराबर अज्यूम कर सकते हैं, v के बराबर अज्यूम कर सकते हैं, देन आप इसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं. ट्राई कीजिए आप लोग इसको. फर्स्ट ऑफ ऑल डिवाइड दिस इक्वेशन बाय cos स्क्वायर y, राइट, और जो भी आपका एक्स का कोएफिशिएंट मिल रहा है उसको आप वी के बराबर अज्यूम कीजिए, उसका डेरिवेटिव निकालिए, इक्वेशन आपकी लीनियर फॉर्म में रिड्यूस हो जाएगी. सॉल्व कीजिए आप लोग इसको. हो गया सर. ओके, सो आपकी इक्वेशन इस फॉर्म में मिल रही है, या आपकी इक्वेशन ये वाली मिल रही है dv अपॉन dx प्लस 2xv इक्वल्स टू x क्यूब वेयर v इक्वल्स टू 10y. ठीक है, ये आपकी इक्वेशन लीनियर इन v है, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपको मिल जाएगा e रेज पावर x स्क्वायर, दस योर सॉल्यूशन इज गिवन बाय v टाइम्स e रेज पावर x स्क्वायर इक्वल्स टू इंटीग्रेशन ऑफ x क्यूब e के पावर x स्क्वायर
dx plus c. For the integration of this integral, put x square equals to t. So आपका integration बन जाएगा 1 upon 2 times integration of t raised power e की power t dt. And we know the integration of this is t minus 1 times e की power t. So therefore 1 upon 2 times t minus 1 e की power t plus c. Again put t equals to x square. So we get v times e की power x square equals to 1 upon 2. X square minus 1 e की power x square plus v. And if you put v equals to 10y. So therefore 10y equals to 1 upon 2 times x square minus 1 plus c times e raised power minus x square. This is our required solution for the given non-linear differential equation basically. कोई डाउट हो इसमें बताइए बेटा आप लोग. नो सर. नो सर. सॉल्व दिस इक्वेशन. dz upon dx plus z upon x times log of z equals to z upon x times log of z square. First of all, this equation is not linear. कैसे सॉल्व करेंगे इसको? Any idea? इसमें log of z equals to t put करके देखिए आपको कुछ idea मिलता है क्या इसमें? Put log of z equals to t. Log of z का derivative क्या हो जाएगा with respect to t? 1 upon z times dz upon dt. No problem. First of all, divide this equation by z. Then equation becomes 1 upon z times dz upon d of x plus 1 upon x times log of z equals to 1 upon x times log of z square. Now put log of z equals to t. Your equation becomes 1 upon z times dz upon d of x equals to dt upon d of x. Now equation becomes dt upon d of x plus t upon x equals to t square upon x. Now this equation is Bernoulli type equation with p equals to 1 upon x and q equals to 1 upon x. And for its solution, we divide this equation by t square. So equation kya ban jayegi? T raised power minus 2 dt upon d of x plus 1 upon xt equals to 1 upon x. So coefficient of 1 upon x equals to 1 upon t. यहां तक कोई डाउट है आप लोगों को इस यहां तक? हेलो. नो सर. यहां तक कोई डाउट नहीं है? आप क्या करना है, इस इक्वेशन को आप z से डिवाइड कर देंगे पहले, तो आपकी इक्वेशन इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी. अब यहां पे log z को आप t के बराबर अज्यूम कर लीजिए. सो आपका जो डिपेंडेंट वेरिएबल z है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? t की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा. ठीक है. सो आप इसका डेरिवेटिव ये बनेगा 1 / z dz upon d of x equals to dt upon d of x. ये वैल्यू आप यहाँ पे पुट करेंगे तो आपकी इक्वेशन ये बन जाएगी. नाउ दिस इज अवर बर्नौली टाइप इक्वेशन. अब बर्नौली टाइप इक्वेशंस में हम क्या करते हैं, जो t की पावर मैक्सिमम पावर है उसे इसको डिवाइड कर देंगे, तो आपकी इक्वेशन क्या बन जाएगी? t रेस पावर माइनस 2 टाइम्स dt upon d of x plus 1 upon xt equals to 1 upon x. तो यहाँ पे 1 upon x का जो कॉफिशियंट होगा, इट मीन्स p का जो कॉफिशियंट है बेसिकली, है ना, यहाँ पे हमारे पास कितना बनेगा? 1 upon x बनेगा, और उसका कोफिशिएंट कितना बनेगा? t की पावर माइनस 1 बनेगा, या 1 upon t आप कह सकते हैं. तो आप 1 upon t बराबर v पुट करेंगे तो आपकी इक्वेशन लीनियर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी. सो आपकी जो इक्वेशन बनेगी
जो लीनियर बनेगी उसका सॉल्यूशन आपको क्या मिलेगा, लॉग ऑफ जेड की पावर माइनस वन इक्वल टू वन प्लस सी एक्स। ट्राई कीजिए आप लोग इस इक्वेशन को सॉल्व कीजिए। फर्स्ट ऑफ ऑल डिवाइड दिस इक्वेशन बाई टी स्क्वायर, ठीक है, और जो भी आपका वन अपॉन एक्स का कॉफिशियंट आ रहा है उसको बी के बराबर अज्यूम कर लीजिए। आपको वन अपॉन टी का ऑप्शन मिलेगा, उसको बी के बराबर अज्यूम कर लीजिए, इसका डेरिवेटिव निकालिए विद रिस्पेक्ट टू एक्स और इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए। आपकी इक्वेशन लीनियर बन जाएगी वी के अंदर और उसका सॉल्यूशन आपको इस फॉर्म में मिलेगा। ट्राई कीजिए, यदि कोई डाउट हो तो फिर बताएं। क्या आप लोगों ने हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? हाँ, यस सर। ट्राई किया आप लोगों ने? कर रहे हैं सर। यस सर, आ रहा है। ओके मैम, नाउ नेक्स्ट वी मूव टू द थर्ड टाइप ऑफ इक्वेशन व्हिच आर एग्जैक्ट इक्वेशंस। सो अ डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ दिस फॉर्म एम डी एक्स प्लस एन डी वाई, वेयर एम इज द फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई एंड एन इज द फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई। नाउ दिस इक्वेशन इज सेड टू बी एग्जैक्ट इफ इट्स लेफ्ट हैंड मेंबर इज द एग्जैक्ट डिफरेंशियल ऑफ सम फंक्शन यू ऑफ एक्स कॉमा वाई, दैट इज d of u equals to m dx plus m dy equals to 0। इट मीन्स आपकी कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट होगी यदि वहां पे कोई आप में x और y में रिलेशन गिवन हो, उसको आप सिंपली उसका डेरिवेटिव निकालें और आपको वो डिफरेंशियल इक्वेशन मिल जाए विदाउट एनी एलिमिनेशन ऑफ द आर्बिट्री कॉन्स्टेंट। उस टाइप की इक्वेशन को हम बोलते हैं एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। एग्जैक्ट का मतलब एक्स वाई के अंदर कोई रिलेशन आपको गिवन है, उस रिलेशन को आपने डिफरेंशिएट किया, डिफरेंशिएट करने पे आपको जो करस्पॉन्डिंग डिफरेंशियल इक्वेशन वो मिल जाए, उस इक्वेशन को हम बोलते हैं एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर, ये आपके पास में एक सर्किल की इक्वेशन है। तो आप इसको यदि डिफरेंशिएट करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, एक्स डी एक्स प्लस वाई डी वाई इक्वल टू जीरो।
ठीक है। तो आपको यहाँ पे जो रिलेशन मिल रहा है एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर, दैट इज नोन एज द सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन एक्स डी एक्स प्लस वाई डी वाई इक्वल टू जीरो। इस टाइप की जो इक्वेशंस होती है उनको हम बोलते हैं एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशंस। बट यदि हम इसी इक्वेशन में चेंज कर दें एक्स माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस बी का स्क्वायर इक्वल टू सी स्क्वायर, अब यहाँ पे आपके पास में कितने कॉफिशियंट हो, तीन कॉन्स्टेंट हो जाएंगे ए बी एंड सी। यदि आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको जो डिफरेंशियल इक्वेशन मिलनी चाहिए वो एग्जैक्टली नहीं मिलेगी, उसमें क्या रहेंगे कुछ जो ए बी सी है वो इन्वॉल्व रहेंगे, ए और बी इन्वॉल्व रहेंगे आपको इसमें, ठीक है। सो दैट इक्वेशन इज नोन एज द एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। इसकी एक स्टैंडर्ड थ्योरम है, द नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन फॉर द डिफरेंशियल इक्वेशन एम डी एक्स प्लस एम डी वाई इक्वल टू जीरो टू बी एग्जैक्ट इज, आपकी इक्वेशन इस फॉर्म में गिवन है, इसको हम डायरेक्टली चेक कर सकते हैं कि आपकी इक्वेशन एग्जैक्ट है या नहीं। उसके लिए आपको ये पार्शियल डेरिवेटिव्स निकालने होंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स एंड विद रेस्पेक्ट टू वाई। जो एक्स का जो डी एक्स का जो कोफिशियंट है एम, उसका तो वाई के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव निकालना है, और जो डी वाई का कोफिशियंट है उस एन उसका एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव निकालना है। यदि दोनों पार्शियल डेरिवेटिव इक्वल आ रहे हैं इट मीन्स योर इक्वेशन इज एग्जैक्ट टाइप, ठीक है। तो जब भी आप इक्वेशन एम डी एक्स प्लस एन डी वाई की फॉर्म में गिवन है, जो कि अभी तक जो हमने पढ़ा है उसमें कैटेगरी में नहीं आती है, ना ही वो सेपरेबल इक्वेशन है, ना ही होमोजीनियस इक्वेशन है, ना ही लीनियर है, ना ही बर्नौली टाइप इक्वेशन है, तब हम मूव करेंगे एग्जैक्ट टाइप इक्वेशन की तरफ, ठीक है। जब भी आप इक्वेशन सॉल्व करें उससे पहले चेक कर लें कि आपकी इक्वेशन किसी स्टैंडर्ड फॉर्म में तो कन्वर्ट नहीं हो रही है। स्टैंडर्ड का मतलब है कि सेपरेबल में नहीं है, होमोजीनियस भी नहीं है, लीनियर भी नहीं है, और बर्नौली भी नहीं है, ये चार कैटेगरी में नहीं है। देन वी मूव टू दी नेक्स्ट कैटेगरी विच इज एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। एग्जैक्ट की कंडीशन आपके पास में क्या है, डेल एम अपॉन डेल ऑफ वाई इक्वल टू डेल एन अपॉन डेल ऑफ डेल एक्स। यदि ये दोनों पार्शियल डेरिवेटिव इक्वल्स आ जाते हैं देन इट मीन्स योर इक्वेशन इज एग्जैक्ट टाइप इक्वेशन। तो एग्जैक्ट सॉल्व करने से पहले आपको चार कैटेगरी वो चेक करनी होगी, आपकी इक्वेशन उन चारों कैटेगरी में नहीं है, देन वी मूव टू दी एग्जैक्ट इक्वेशंस। डायरेक्टली आपको एग्जैक्ट पर ट्राई नहीं करना है, एग्जैक्ट पर ट्राई तभी करना है जब आपकी इक्वेशन स्टार्टिंग की जो फोर कैटेगरीज है उसमें नहीं आ रही है, क्लियर यहाँ पे। एंड द सॉल्यूशन ऑफ दिस एग्जैक्ट टाइप इक्वेशन इज गिवन बाय दिस वन। यहाँ पे आपकी इक्वेशन एग्जैक्ट है तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास में डी एक्स का जो कोफिशिएंट एम है वी इंटीग्रेट दिस विद रिस्पेक्ट टू एक्स टेकिंग वाई इज ए कॉन्स्टेंट। एम जो एक्स वाई का फंक्शन है इसमें वाई में क्या अज्यूम करेंगे, कॉन्स्टेंट अज्यूम करेंगे और उसका एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन निकालेंगे। और जो हमारे पास में डी वाई का कोएफिशिएंट एन है उसमें प्योर टर्म्स ऑफ वाई रखेंगे ओनली, एक्स के जो भी मल्टीप्लाई में है या एक्स की जो भी टर्म्स आ रही है उसको हम नेग्लेक्ट कर देंगे, प्योर टर्म्स ऑफ वाई होना चाहिए उसमें, एक्स मल्टीप्लाई में नहीं होना चाहिए। यदि एक्स मल्टीप्लाई में है तो उस टर्म को हम डिस्कार्ड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो एन में वही टर्म रखेंगे जो प्योरली टर्म्स ऑफ वाई हो, एक्स के मल्टीप्लाई में नहीं होनी चाहिए और एक्स की टर्म भी नहीं होनी चाहिए उसमें, ठीक है। सो प्योर टर्म्स ऑफ वाई रखेंगे और उसका वाई के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देंगे एंड दिस इज इक्वल टू सी प्रोवाइडेड दैट दिस कंडीशन इज सेटिस्फाइड। ये कंडीशन किसकी है, एग्जैक्ट इक्वेशन की है। यदि आपकी इक्वेशन एग्जैक्ट है तो उसका डायरेक्ट सॉल्यूशन क्या बन जाएगा, डी एक्स का जो कोएफिशिएंट है एम उसका एक्स के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है विद रेस्पेक्ट टू एक्स टेकिंग वाई इज ए कॉन्स्टेंट। और जो डी वाई का कॉप्शन एन है उसमें प्योर टर्म्स ऑफ वाई रखनी है और उसका इंटीग्रेशन करना है विद रेस्पेक्ट टू वाई। ये हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा ऑफ एग्जैक्ट टाइप इक्वेशंस। फॉर एग्जांपल सॉल्व दिस इक्वेशन वाई स्क्वायर टाइम्स ई एक्स वाई स्क्वायर प्लस फोर एक्स क्यूब डी एक्स प्लस टू एक्स वाई रेस पावर एक्स वाई स्क्वायर माइनस थ्री वाई स्क्वायर डी वाई इक्वल टू जीरो। अब आपको ये कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन दिख रही है ना, इसमें आप सेपरेबल इक्वेशन बना सकते हैं ना, आपकी इक्वेशन ये होमोजीनियस कैटेगरी में आती है ना ही आपकी इक्वेशन ये लीनियर है आइदर इन एक्स और वाई, और बर्नौली भी आप चेक कर सकते हैं ये बर्नौली कैटेगरी में भी नहीं आएगी, ठीक है। तो जब भी आपकी इस तरह की कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन मिले तो एक बार जरूर चेक कर लेंगे कहीं इक्वेशन आपकी एग्जैक्ट फॉर्म में तो नहीं है, ठीक है। अब इसमें देखिए आप एम क्या है हमारे पास में, डी एक्स का कोएफिशिएंट है विच इज वाई स्क्वायर टाइम्स ई एक्स वाई स्क्वायर प्लस फोर एक्स क्यूब, दिस इज अवर एम। एन हमारे पास में क्या है टू एक्स वाई टाइम्स ई रेस पावर एक्स वाई स्क्वायर माइनस थ्री वाई स्क्वायर, ठीक है। अब आप चेक कीजिए इसका जो हमारे पास एम है उसका वाई के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव निकालिए और जो एन है उसका एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव निकालिए, दोनों पार्शियल डेरिवेटिव निकालिए एक बार आप लोग।
जो m है उसका y के रेस्पेक्ट में और जो n है उसका x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव्स निकालिए, दोनों बराबर मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे आप लोगों को? यस ठीक है, पार्शियल डेरिवेटिव आपकी इक्वल है, पार्शियल डेरिवेटिव ये मिल जाएगा वो डेल एफ अपॉन डेल ओ वाई कितना हो जाएगा, 2 वाई टाइम्स ई सर, एक्स वाई स्क्वायर प्लस 2xy³ ई एक्स वाई स्क्वायर विच इज ऑल्सो इक्वल टू डेल एन अपॉन डेल ऑफ एक्स। इट मीन्स आपकी इक्वेशन किस कैटेगरी में आ रही है, एग्जैक्ट टाइप इक्वेशन। और इसका सोल्यूशन क्या करना है आपको, सिंपली जो हमारे पास में ये वाले टर्म है, इंटीग्रेट दिस विद रेस्पेक्ट टू एक्स टेकिंग वाई इज ए कॉन्स्टेंट, तो ये वाले टर्म तो एस एस रखेंगे, यहाँ पे वाई क्या रहेगा आपका कॉन्स्टेंट रहेगा। अब यहाँ पे हमको क्या रखना है, प्योर टर्म्स ऑफ वाई ओनली है ना एन के अंदर, तो यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म मिल रही है एन वाली, यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई में है तो इस टर्म को हम इग्नोर कर देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे इस टर्म को, हमारे प्योर टर्म्स क्या बनेगी, -3y² रहेगी। ठीक है, सो देयरफॉर वी टेक हियर -3y² dy। यहाँ पे कोई डाउट है आप लोगों को सेकेंड टर्म के अंदर, तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नो तो आप जब भी आप इंटीग्रेशन करेंगे तो एन के अंदर जो प्योर टर्म्स ऑफ वाई रखनी है, एक्स के मल्टीप्लाई में जो भी टर्म है या एक्स की जो भी टर्म है उसको हम डिस्कार्ड कर देंगे उस इंटीग्रेशन से, तो इस टर्म को हमने डिस्कार्ड कर दिया बिकॉज यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई में आ रहा है। ठीक है, सो ओनली बी लेफ्ट विद -3y². ठीक है, अब आप इसका इजिली इंटीग्रेशन कर सकते हैं, इस टर्म का इंटीग्रेशन क्या बनेगा बताएं आप लोग, y² e^(x)y² इंटीग्रेशन बन जाएगा आपका e^(xy²), इसको आप इंटीग्रेट करेंगे देन यू गेट e^(xy²), इस टर्म का इंटीग्रेशन आपका x⁴ बन जाएगा, एंड इंटीग्रेशन ऑफ दिस टर्म इज -y³ = c विच इज अवर रिक्वायर्ड सॉल्यूशन फॉर द एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन। अब आपकी इक्वेशन एग्जैक्ट है बिकॉज आप यदि इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो आपको डायरेक्टली ये इक्वेशन मिल जाएगी, इसमें आपको एक ही आर्बिट्री कॉन्स्टेंट सी है वो ऑटोमेटिकली 0 बन जाएगा, तो जैसे ही आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो आपको ये वाली इक्वेशन मिल जाएगी, इसलिए इस इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, एग्जैक्ट टाइप इक्वेशंस बोलते हैं। ठीक है, कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट वी मूव टू द सेकंड एग्जांपल, dy अपॉन d ऑफ x प्लस y टाइम्स cos ऑफ x प्लस sin y प्लस y अपॉन sin x प्लस x cos y प्लस x = 0। अब आपके इक्वेशन कॉम्प्लिकेटेड टाइप की दिख रही है, सो आपकी इक्वेशन को चेक कर लीजिए पहले, इक्वेशन कहीं एग्जैक्ट तो नहीं है, यहाँ पे एम और एन की वैल्यूज बताइए क्या मिल रही है आपको, एम इज द कोफिशिएंट ऑफ डी एक्स एंड एन इज द कोफिशिएंट ऑफ डी वाई, सो एम की वैल्यू कितनी है, हेलो एम आई ऑडिबल, हेलो यस सर, बताइए इसमें एम और एन की वैल्यूज क्या मिल रही है आपको, इसको कन्वर्ट कर सकते हैं आप एम डी एक्स प्लस एन डी वाई की फॉर्म में, इस टर्म को वाई के साथ में ले जाइए इस टर्म को एक्स के साथ में ले जाइए, तो आपकी एम डी एक्स प्लस एन डी वाई क्या बनेगा, एम की वैल्यू आपकी बन जाएगी वाई कॉस एक्स प्लस साइन वाई प्लस वाई, एन आपका बन जाएगा साइन एक्स प्लस एक्स कॉस वाई प्लस एक्स, तो आपकी इक्वेशन इस फॉर्म, इस इक्वेशन को आप एम डी एक्स प्लस एन डी वाई की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं इस फॉर्म में। ठीक है, तो हमारे पास एम की वैल्यू कितनी बन जाएगी यहाँ पे, वाई कॉस एक्स प्लस साइन वाई प्लस वाई, एन आपके पास में हो जाएगा साइन एक्स प्लस एक्स कॉस वाई प्लस एक्स। अब इसका वाई के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव एम का देखिए कितना मिलेगा आपको, कॉस ऑफ एक्स प्लस कॉस ऑफ वाई प्लस वन,
एन आपके पास में इसका एक्स के रेस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव क्या मिलेगा, कॉस ऑफ एक्स प्लस कॉस ऑफ वाई प्लस वन, दोनों पार्शियल डेरिवेटिव इक्वल हैं, इट मीन्स योर इक्वेशन इज ऑफ एग्जैक्ट टाइप। इसके सॉल्यूशन के लिए क्या करना है, सिंपली फर्स्ट टर्म का इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू एक्स, टेकिंग वाई इज ए कॉन्स्टेंट, तो वाई कॉस एक्स प्लस साइन वाई प्लस वाई डी एक्स प्लस, अब यहाँ पे जो डी वाई का कोफिशियंट है उसमें एन जो आ रहा है हमारे पास में, इसमें ओनली प्योर टर्म्स ऑफ वाई होना चाहिए, बट हमारे यहाँ पे फर्स्ट टर्म एक्स का फंक्शन है, सेकेंड एक्स से मल्टीप्लाई में है, थर्ड एक्स का फंक्शन है, सो देर इज नो प्योर टर्म ऑफ वाई, देयर फोर वी डिस्कार्ड ऑल द थ्री टर्म्स। यहाँ पे समझ में आया, यहाँ पे हमने जीरो क्यों रखा है यहाँ पे, यस सर, बिकॉज यहाँ पे कोई भी प्योर टर्म ऑफ वाई नहीं है, फर्स्ट एक्स का फंक्शन है, सेकेंड एक्स से मल्टीप्लाई में है, थर्ड एक्स का फंक्शन है, सो देर इज नो टर्म ऑफ वाई, देर फोर वी डिस्कार्ड ऑल द थ्री टर्म्स, तो सेकेंड इंटीग्रल आपका क्या बन जाएगा, जीरो बन जाएगा। और आपको किसके इंटीग्रेशन करना है, फर्स्ट टर्म का इंटीग्रेशन करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, टेकिंग वाई इज ए कॉन्स्टेंट, सो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या बन जाएगा आपके पास में, साइन एक्स बन जाएगा, सो फर्स्ट टर्म का इंटीग्रेशन हो जाएगा वाई साइन एक्स प्लस, यहाँ पे साइन वाई और वाई क्या कॉन्स्टेंट्स हैं, बिकॉज वाई इज ए अदर वेरिएबल, सो इंटीग्रेशन ऑफ साइन वाई प्लस वाई क्या बन जाएगा, एक्स टाइम्स साइन वाई प्लस वाई इक्वल्स टू सी। This is our required solution for the given exact differential equation. कोई डाउट है इसमें बताएं आप लोग? No sir. Yes, sir. Okay then. Thank you for today and continue in the next lecture.